है। इसको वॉश करके ऑयल देके ग्रीसिंग कर देंगे, थोड़ा लास्टिंग करेगा। ये देख सकते हैं, इसको भी ये हो, इसको ऑयल से वॉश कर लीजिए तो मशीन का लास्टिंग जो है उसका बुशिंग का ये लास्टिंग इसी जगह में खाता है, माप स्प्रिंग में। उसका हम ऑयल ढाल चुका है, तो इसका कलम जो है दोनों इसको वॉश करेंगे। ये दोनों को इसको वॉश करेंगे, इसको ऑयल में ढाल देंगे स्प्रिंग को, इसका मामला सूख जाएगा। तो इसको वॉश करके इसको फिर से फिटिंग करके इसको तेल मोटर रिप्लेस करेंगे। इसका देख सकते हैं, इसको हम ऑयलिंग देकर वॉश कर चुका है। तो इसको फिर इसका ये जो इसका पार्ट है, हर एक पार्ट में ग्रीस दे चुका है। ग्रीस देकर इसको भी बैठाएंगे, तो बैठाने के लिए एकदम